मुल्क के बेशतर सियाती मकामात पर मौसम खुश्क और मतला जुज़वी तौर पर आबरालूद है। ताहम आज शाम रात और 26 तारीख को मुल्क के बेशतर सियाती मकामात पर मतला आबरालूद रहने के अलावा चंद मकामात पर बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान, जिससे सियाती मकामात पर सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा हो जाएगा। ताहम 27 तारीख को मुल्क के बेशतर सियाती मकामात पर मौसम जुज़वी तौर पर आबरालूद रहेगा। किसी खातर ख़्वाह बारिश का कोई इम्कान नहीं है। ताहम 28 की शाम रात 29-30 तारीख को बेशतर सियाती मकामात पर तेज़ हों गरज चमक के साथ बारिश और चंद मकामात पर ज़ालाबारी और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। तो ज़ियारत और गिरदोनवाब में आइंदा चंद रोज़ के दौरान, खुसूसन आज शाम रात और कल के रोज़, इसके बाद 28 और 29 तारीख को तेज़ हों गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान।